और अबुल एस हमारे कम्युनिकेशन मैन के भाई अब्दुल रहमान अंसारी साहब हमारे बीच में, आइए उनकी हम इज्जत अफजाई करने जा रहे हैं। और अल्ताफ बाली सर खुद उनकी इज्जत अफजाई करते हुए उन्हें शॉल और ये मोमेंटो दिया जा रहा है। वाकई में अल्ताफ बाली सर ने दयानंद चोरगे जी को भी घर घर पहुंचाया है सारे ठाणे जिले में। सो बैक टू क्रिकेट, बड़ा मुकाबला होने जा रहा है। नेहमीच एलआयसी बरोबर दोस्ती करणं हे नेहमी चांगलं ठरणार आहे। अब्दुल रहमान जी आपलं हार्दिक स्वागत आहे, एलआयसी मध्ये ऑफिसर आहेत अब्दुल रहमान, खूप खूप स्वागत आहे। एलआयसी जिंदगी के साथ भी और जिंदगी के बाद भी। Look at that beautiful view of the Altaf Palace. What combination! इसके बाद दोस्तों आप जो मुकाबला देख रहे हैं MSC नायगांव बनाम अमान स्पोर्ट गुलाम साबिर फैम टीम, उसके बाद NPT स्पोर्ट सोना देवी टीम का खेल की शुरुआत काउंटडाउन के साथ। खराब सुरुवात म्हणता येईल, कारण पहिला चेंडू बीमार टाकलेला आहे, दोन धावाही मिळतात आणि यानंतर फ्री हिट असणार आहे। सो दीपक ऑफ द मार्क विथ सिंगल, नाउ विशाल फेसिंग गणेश, दिस टाइम पुट अवे इन द एयर, देयर इज द फ्री हिट एंड फाइनली बैट्समैन गेट्स वन, 2 for no wicket. You are watching the match between MSC Naigaon, Imran Ansari Fam Team and Aman Sport Gulam Sabir Fam Team. The last match between NPT Sport and Dinesh Chaudhary Fam Team, Sona Devi Temgar. Tomorrow our schedule will be begin at 11:45 a.m. This time beautiful cover drive, but straight to extra cover chance. Oh ho ho! What a throw! What a throw from Tawab! Everyone cheering for Tawab. What a throw from Tawab! Direct hits on the stumps and finally batsman on his way. Gavli sir, look at that! Firmly driven, one action stop and oh, beautiful throw! New batsman in Ajay, man out Deepak out for one. Pretty disappointed setback to the Zameer Patel dugout. The score is 3 for the loss of 1 wicket. New batsman join Ajay. Vishal on strike, Ravish the popular man at long on who played a terrific knock against Fariz 11. Here goes Ganesh. Both this time away from the office term, umpire call a white. One more to total now, 4 without loss. The last match between NPT Sports and Sona Devi Temgar, tomorrow
Our schedule will be begin at 11:45. Pandurang Dharma Patil fam team, Dhanesh and Gaudevi Palivali. This time another fine delivery up to the batsman, just past the bat. Well collected by wicket keeper. The second match, Rising Star Mapoli versus Jay Durga Sport. Third match, Tariq Rais fam team, Jalis Sport Taloli meet Aryan 11 Bhadwar. The fourth match, Bunty Sport Temgar and Mahindra Sport. What a match! Temgar versus Bhadwar. This time try to switch it. Appeal for court behind. Half a dead appeal. Umpire on move. Then 40 plus Goldie Goldie Cricket. Vikram Sports and Jay Kalika Enterprises Kharbong. Vishal, who played a terrific knock, 46 runs in first match. Just now he is on only one help of three balls. Why does Ganesh bowling channel? He maintained very good length and line. This time try to yoke with the short back leaf, soft hand drive. Tawab is there, enough time, batsman gets quick single. And score moving to 5 for 1 wicket. Man out Deepak. What an excellent throw from Tawab. Shahid Khan joining me in commentary box. This time played over the infield, taken his chances, cover after it, and enough time batsman gets two. So two more to total now. That marks the end of the first mandatory power play over. His score is 7 for the loss of 1 wicket. Ek over 7 run, 1 wicket. Thank you, Sri Babe. Aiye satkar ke karyakram ko aage badhate hue, main Naeem Sheikh se prarthna karunga. Salman Ansari hamare beech aa chuke hain, to unka satkar kiya jaye. Shawl uda kar, samman chinh dekar, Salman Ansari. अबुलेश उनके बहुत खास दोस्त है और उनकी तस्वीर खींच रहे हैं मोबाइल में. अगला सत्कार है अख्तर अंसारी, इनकाम करने जा रहे हैं. अख्तर भाई आपका तहदिल से इस्तकबाल है सर. शॉल और सम्मान चिन्ह देकर आपका सत्कार किया जा रहा है. अंपायर से प्रार्थना है मैच को शुरू किया जाए. एक बार 7 रन. शाहिद खान क्या कहेंगे? मैं तो कहूंगा बहुत अच्छी गेंदबाजी मैटरनिटी पावल पे में. यहाँ पर सिर्फ 7 रन दिए, 1 विकेट हालांकि रनआउट के तौर पे जरूर मिला है. एमएससी नायगांव पिछला जो मुकाबला हुआ था, क्या मैच हुआ था बाबे सर, हमने देखा आखिरी ओवर में 20 रन बनाए थे फारिस इलेवन के सामने एमएससी नायगांव ने, जिसमें रवीश का बहुत अहम रोल रहा था और उस मैच को जिताया था उन्होंने. बहुत अच्छा ओपिनियन भी था. सारे बच्चों को ऑल द बेस्ट. पहली गेंद खींच के मारा है, फील्डर मौजूद है और आउट हो गए बैट्समैन. शाहिद खान अब ड्यू फैक्टर काम करता हुआ, गेंदे कहीं ना कहीं रुक कर आ रही है. हालांकि बहुत ताकतवर शॉट खेला था उन्होंने विशाल, जिन्होंने पिछली बारी में 46 रन बनाए थे, केवल 4 गेंदों का सामना किया और 2 रन बनाए. ये देखिए बल्ले के बीचों बीच जरूर था, ऊंचाई ज्यादा थी, लंबाई कम थी, लेकिन कहीं ना कहीं अब ड्यू फैक्टर काम कर रहा है. रुक कर गेंदे पिच पर आ रही है और आउट हो गए विशाल. देखना है, विशाल ने पहले मैच में 46 बनाए थे, आज सिर्फ 2 रन बनाए. क्या रीजन उसका देते हैं साइडलाइन पे क्वेंकर पूजा सिंह को. अमान स्पोर्ट्स टीम को लगता हुआ पहला झटका, 7 रनों में पहला झटका लगा है आपकी टीम को. जैसे कि सदीक सर ने कहा पिछले रन में, पिछले मैच में आपने 46 रन बनाए थे, तो आज क्या हो गया है कि आप खेल नहीं पाए, टिक नहीं पाए? बॉल पे नजर नहीं बैठ रही. क्यों, रीजन क्या है उसका? ड्यू फैक्टर इज द रीजन. हमारे प्लेयर ज्यादा कुछ बोलना ही नहीं चाहते हैं. थैंक यू सो मच, ओवर टू द कमेंट्री बॉक्स. यस इट्स ऑलराइट पूजा. इस मरतबा ट्राइप करते हुए गेंद को कवर्स में छोटी बैकलिप से 1 रन बनता हुआ स्कोर में.
8 रन 2 विकेटों के नुकसान पे। आप देख रहे हैं आए दिन बाहर के बेस्ट ऑफ इंडियन क्रिकेट बाली ट्रॉफी। होटल में बाली, पार्क में बाली, घर में बाली, टीवी पे बाली, यूट्यूब पे बाली, सलून में बाली, हर जगह बाली। और बाली ने भिवंडी क्रिकेट की किस्मत बदल डाली, यहाँ तक के आज इंडोनेशिया का जो जजीरा है बाली, वहाँ भी बाली। निकलेश गेंदबाजी के लिए, हाजी समझ सेट स्टैंड की तरफ से गेंदबाजी कर रहे हैं, बाएं हाथ के बैट्समैन अनिकेत के लिए। डेड बॉल का इशारा, अपने स्टेप में चुके थे वहां पर गेंदबाज निकलेश। हाजी समझ सेट स्टैंड की तरफ से गेंदबाजी कर रहे हैं। इस मरतबा गेंद को आने दिया था, धीरे से गेंद को पुश करते हुए कवस में एक रन बनाते हुए। अब देर रात थोड़ा बैकलिफ नीचा हो गया, लेकिन आखिरी मुकाबला सोना देवी टेमगढ़ का है और शाहिद खान आज आपके और करेश मात्रे के क्या इरादे हैं? एक सौ 121 रन बनाए थे इस मरतबा, सामने की ओर खेलना चाहते थे। किस ऑफ द बैट, बल्ले का मोटा सिरा लेकर गेंद शॉर्ट थर्डमैन पे गई, एक रन, स्कोर 10 रनों पे पहुंचा है डबल फिगर में, 2 विकेटों के नुकसान पे, 10 फॉर द लॉस ऑफ 2 विकेट। एक सौ 121 रन बनाए थे और 20,000 के इनाम जीते थे पहले मैच में करेश मात्रे और शाहिद खान ने। शाहिद खान और बाली ट्रॉफी का भी चोली दामन का साथ है। इस मरतबा ऑन दी राइज खेला है, बहुत खूबसूरत शॉट मिड ऑफ के सिर के ऊपर से लॉन्ग ऑफ बाउंड्री के बाहर गेंद जाती हुई, 4 रन। क्या कमाल का शॉट खेला है शाहिद खान ऑन दी राइज, बहुत बढ़िया स्ट्रोक, देखने में बहुत ही प्यारा लगता है बाबे सर। हालांकि थोड़ा सा मुश्किल स्ट्रोक जरूर है, लेकिन देखे कितने सफाई से खेला वहां पर, और अकील थे छोटे कद के उनके सर के ऊपर से। अपने आप को थोड़ा सा रूम दिया था और ऑन दी अप खेला था इन फील्ड के ऊपर से 4 रनों के लिए, चौके के साथ स्कोर 14 रनों पे पहुंचा है 2 विकेटों के नुकसान पे। हमारे बीच बहुत ही मशहूर दिनेश चौधरी जी का आगमन हो चुका है, सोना देवी टेमगढ़ के कर्ता धर्ता, आपका हार्दिक स्वागत। इस मरतबा लॉन्ग भी सफल होके खेलना चाहते थे डॉट गेंद, 2 ओवर की समाप्ति, कुल रन बने 14, विकेट गिरी है 2। थैंक यू सिदिक बाबे, आइए सत्कार की और आगे बढ़ते हैं। अगला सत्कार सन्माननीय रविकांत जी बागल यांचा आता आपण सत्कार करणार आहोत, जे आज आपल्या मध्ये उपस्थित आहेत। बाली ट्रॉफीचे आयोजक पायनियर स्पोर्ट्स आणि अल्ताफ बाली यांच्या वतीने नईम शेख हे सत्कार करतायत, शॉल आणि सन्मान चिन्ह देऊन। पुढील सत्कार सुनील पाटील यांचा होणार आहे, जे आज आपल्यामध्ये उपस्थित आहेत। सुनील पाटील शॉल आणि सन्मान चिन्ह देऊन त्यांचा आपण सत्कार करणार आहोत। पुढील सत्कार सुजल गायकवाड यांचा आपण करणार आहोत, तिन्ही मित्रांचा हार्दिक स्वागत आहे बाली ट्रॉफी 2019 मध्ये। अंपायर स्टार्ट द गेम। बिल्कुल, 2 ओवर की समाप्ति, आसमां इतनी बुलंदी पे जो इतराता है भूल जाता है जमीन से ही नजर आता है, और माइक्रोफोन पे आ रहे हैं शाहिद खान। बहुत बहुत शुक्रिया भाभे सर। जुबैर इस बीच गेंद बहुत ही तेज स्ट्रोक लगाया इनसाइड आउट, देखना है, बढ़िया कोशिश, नाकामयाब, खेन खबर बाउंड्री के बाहर, 4 रन। मौका भी दिया और चौका भी दिया, रविश कितने नाराज हुए हैं वहां पर। शाहिद खान ने तो कमेंट्री भी बहुत अच्छी की है, क्रिकेट भी अच्छा खेला है, एक बहुत ही महान कमेंटेटर है। आसमां इतनी बुलंदी पे जो इतराता है भूल जाता है जमीन से ही नजर आता है, और बदगुमानी को नहीं छोड़ते खामोशी पे
बात कीजिए तो कोई हल भी निकल आता है, और तू ही चाहे तो मुझे रोक ले बढ़ के, वरना मेरे जाने से तेरे शहर का क्या जाता है। जुबैर, इस बीच फुलटास गेंद थी, धीमे बल्ले से खेला सीधा फील्डर के हाथों में, एक रन से ज़्यादा कुछ भी नहीं। इस एक रन से बढ़ता हुआ स्कोर 19 रन। तीसरे ओवर का खेल चल रहा है, फ्लड लाइट की रोशनी में बाबे सर हमने देखा कि 60 रन चेस करना थोड़ा सा मुश्किल ज़रूर है, लेकिन नामुमकिन नहीं। इससे पहले हमने देखा कि जो शेलू माता वर्ल्ड के बैट्समैन ने जिस तरीके से रनों को सफाई से चेस किया, तो एक लम्बे ऐसा लग रहा था कि रन चेस करना भी आसान है, लेकिन आपके पास अगर अच्छी गेंदबाजी है तो फिर ये मुश्किल हो सकता है। बिल्कुल, गेंदबाजी भी अच्छी थी, लेकिन हमने बाली ट्रॉफी में देखा है कि ग्राउंड फील्डिंग अच्छी रही लेकिन कैचिंग फील्डिंग खराब रही। बिल्कुल जुबैर, इस बीच गेंद बहुत ही तेज ड्राइव कारपेट के सहारे खेला है, एक रन बना। तवाब की बढ़िया फील्डिंग, थ्रो यहां पर बहुत खराब, दो रन पूरे, चुरा लिए रन। बल्लेबाज रन चुराए या कोई दिल चुराए, खबर तो चुराने के बाद ही होती है। अगर एमएससी नायकों की तरफ देखते हैं तो काफी एक्साइटेड फील्डर है, जिसमें तवाब, मुल्ला, रवीश, अकिल, मिराज सभी अगर देखे तो काफी अग्रेसिव है, थोड़े से गर्म मिजाज के फील्डर, खासकर रवीश काफी हॉट रहते हैं ग्राउंड पे, चाहे मौसम कितना भी कूल रहो लेकिन हॉट मैन। सुबैर, फिर से एक बार, फिर से लोअर फुल टॉस गेंद, देखना है वहां पर मौका बन सकता था, लेकिन विकेट कीपर अनस का निशाना छूका, और हम कहेंगे कि आसान सा जीवन दान। विकेट कीपर के लिए जब बाबे सर पीछे से हिट लगाना बहुत आसान होता है, क्योंकि तीनों स्टंप सामने से नजर आते हैं, और आपने देखा कि वहां पर निशाना छूका। देखना यहां पर क्या यह महंगा पड़ सकता है निशाना, क्योंकि अगर स्कोर हम देखें तो 21 रन हुआ है। और इस बीच अगेन सम्मान देते हुए खेला वहां पर कारपेट के सहारे, एक रन बना, दूसरे का कॉल, देखना है, हाँ ना, फिर से गड़बड़ी, एक और मौका, लेकिन इस बार अब आउट होकर निराश जाते हुए बैट्समैन अजय। देखिए अजय बहुत अच्छा खेल रहे थे, रन आउट ऐसी स्थिति में होना मानो अपने पैरों पे, अपने टीम के पैरों पे कुल्हाड़ी मारने के बराबर है। उन्होंने कोई डॉट गेंद नहीं खेली थी, एक चौका जरा था, और कुल मिलाकर 10 पे आउट हुए। अजय ने अपने हाथों से अपना विकेट गवा दिया है, मिसअंडरस्टैंडिंग की कमी थी, यस नो और वेट का मिश्रण नहीं था। देखना है साइडलाइन पे पूजा से क्या कहते हैं। 5 रनों में 9 रन बनाए हैं आपने, यहाँ पर हमारे साथ जुड़ चुके हैं अजय। जिस हिसाब से मैंने देखा आप जब दौड़ के आए, तो सिद्दीक जी जिस हिसाब से ये दौड़े थे पीच पर, आगे आने के बाद वो पीछे दौड़ नहीं पाए, वो इतने फास्ट भागना शुरू किया था आपने, तो क्या रीजन है? सच में आप वापस इतने रफ्तार में थे कि पीछे नहीं जा पाए? नहीं, मैंने उसको कॉल किया था कि सेकंड रन लेना ही है, इसलिए मैं उधर से बैट खींच के ले दौड़ के आया। तो प्लेयर का कोऑर्डिनेशन का प्रॉब्लम है, ये आवाज आप तक उन तक गई नहीं, ये वेदर की वजह से या फिर आप चिल्ला नहीं पाए जोर से? चिल्ला नहीं पाए इसलिए। चलिए देखते हैं कि आगे कितना अच्छा स्कोर देते हैं ये। थैंक यू सो मच, ओवर टू द कमेंट्री बॉक्स। थैंक यू पूजा। बाकी में शेर खान रनिंग बिटवीन द विकेट के लिए यस नो वेट का मिश्रण चाहिए। सामने गेंद जाती है तो स्ट्राइकर एंड के बैट्समैन को ध्यान देना चाहिए, पीछे गेंद जाती है तो नॉन स्ट्राइक बैट्समैन को कॉल करना चाहिए। बिल्कुल, कई बार ऐसा होता है कि रस्ते में ही बैट्समैन को कॉल दे बैठता है और वो महंगा पड़ता है। इस बीच गेंद फिर से बहुत ही खूबसूरत ड्राइव कारपेट के सहारे, लेकिन फील्डर मौजूद है वहां पर, एक से ज्यादा कुछ भी नहीं। स्कोर इस वक्त 23 रन। तीन ओवर की समाप्ति, कुल मिलाकर रन बने हैं 23, तीन विकेट के नुकसान पर। एम यहां पर पहले बल्लेबाजी करते हुए अमान स्पोर्ट्स। ओवर टू हरीश पंड्या। थैंक यू सो मच। आइए हमारे बीच गोटिया पाटिल, एक और बड़ी शख्सियत उपस्थित है, उनका सत्कार करने के लिए मैं रिक्वेस्ट करूंगा कयाम भाई से। शॉल उड़ाकर सम्मान चिन्ह देकर ये हम उनका सत्कार कर रहे हैं।
बाली ट्रॉफी 2019 में आपका हार्दिक स्वागत है। अल्ताफ बाली, अजमल नासिककर, शाहिद पापा और पायनियर स्पोर्ट्स द्वारा थैंक यू सो मच। इट्स ओवर टू कमेंट्री बॉक्स। बिल्कुल, हमारे बीच में बहुत मशहूर शायर जान आलम रहबर हैं, अफजल इलाहाबादी हैं। फन बहुत देर से आता है, यूं तो चलकर तो नहीं तर्ज सुकन आया है, पांव दाबे हैं बुजुर्गों के तो फन आया है, और आदतें उसकी है अब भी वहीं पहले जैसी, सिर्फ वो कपड़े वो शरीफों के पहन आया है। बिल्कुल, बहुत ही प्यारे अशआर थे। और बाबे सर, आप भी कहीं कोई शायर से कम तो नहीं। इस बीच अगेन बहुत ही तेज ड्राइव, सीधा फील्डर के हाथों में, अकील का बढ़िया कैच, एक और विकेट। अब हम कह सकते हैं यहां पर थोड़ा सा दबाव जरूर महसूस करेंगे, क्योंकि ये गिरने वाला चौथा विकेट चौथे ओवर की पहली ही गेंद पर। देखिए, शायद क्रिकेट में पार्टनरशिप का पनपना बहुत जरूरी है। बहुत दूर से खेला था, कारण रहा था कि सीधा वाइड ऑफ लॉन्ग ऑफ चला गया था। हम कब से देख रहे हैं कि कोई भी पार्टनरशिप पनप नहीं रही। चार विकेटें गिरी है, पहले विकेट को हम देखते हैं तो सिर्फ 3 रन की, दूसरी 4 रन की, तीसरे विकेट के लिए थोड़ी बहुत पार्टनरशिप हुई थी, और चौथे बैट्समैन भी डगआउट की तरफ जा रहे हैं। आउट होने से पहले उन्होंने कुछ भी अपने टीम के लिए ज़्यादा नहीं, कितने पे आउट हुए वहाँ पर, एक रन पर। और जमीर पटेल डगआउट में जाते हुए बैट्समैन। सोमनाथ, 30 मिनट का समय, इस बात का ध्यान रखें एमएससी नायगांव अथवा आपको बाली ट्रॉफी के रूल्स तो पता ही होगे। निकलेश, इस बीच अगेन बहुत ही खूबसूरत ड्राइव, खबर की दिशा में फील्डर मौजूद है वहां पर, एक से ज्यादा कुछ भी नहीं। अच्छी ड्राइव लगा रहे, अगर हम देखें अभी तक लेफ्ट हैंडेड बैट्समैन अंकित, एनपीटी स्पोर्ट्स के कैप्टन और सोना देवी टिमगढ़ के कैप्टन, दोनों को टॉस बॉक्स में बैठना जरूरी है। 5 फॉर्चून रियल्टर्स। निकलेश, इस बीच गेंद फिर से हवा में, स्ट्रोक जरूर है लेकिन फील्डर मौजूद वहां पर, जुबैर ने गेंद को उठाया, बहुत अच्छा थ्रो, एक ही रन से संतुष्ट। फ्लैश ही चॉप किया था, शरीर से दूर चॉप किया था गेंद को। स्ट्रोक अच्छे लगा रहे हैं बाबे सर, लेकिन गैप निकालने में कामयाब नहीं हो रहे वहां पर बैट्समैन। यहां पर लगातार हम देख रहे हैं कि गेंद के ऊपर जाके बल्ले को रोल किया जा रहा है, अच्छी ग्राउंडेड स्ट्रोक खेल रहे हैं लेकिन कहीं ना कहीं गैप नहीं मिल रहे वहां पर बैट्समैन को, गैप की तलाश में। स्कोर इस वक्त सिर्फ 25 रन। बढ़िया गेंद फुलर लेन की, वहां पर कारपेट के सहारे, फिरोज के हाथों में, एक से ज्यादा कुछ भी नहीं। स्कोर इस वक्त 26। नॉट अ वेरी गुड स्ट्रोक, ही ट्राई टू प्ले थ्रू द कवर्स, थिक आउटसाइड एज एंड रोज टू गाली। निकलेश, फिर से एक बार, इस बीच गेंद फिर से कारपेट के सहारे स्ट्रोक, लेकिन फिर से सीधा फील्डर के हाथों में, थोड़ा सा मिसफील्ड, मौका बन सकता था लेकिन मना किया वहां पर, एक ही रन से संतुष्ट। तो कुल मिलाकर 4 ओवर की समाप्ति, एक गेंद अभी भी बाकी है वहां पर। बिल्कुल, क्रिकेट में अक्सर कहा जाता है मिसफील्ड हुआ था, नेवर टेक अ चांस ऑन मिसफील्ड, मिसफील्ड पे कभी भी आपको मौका नहीं लेना चाहिए। बिल्कुल, कभी कभार वो मौका यहाँ पर आपको खतरा बन सकता है। यहाँ पर हमने देखा कई खिलाड़ी आउट भी हुए हैं लेकिन कई खिलाड़ी ने उसका फायदा भी उठाया है। इस बीच गेंद फिर से कारपेट के सहारे खेला, धीमे बल्ले से केवल पुश किया लेकिन सीधा फील्डर के हाथों में जाता हुआ, एक से ज्यादा कुछ भी नहीं। तो इसी के साथ 4 ओवर की समाप्ति, कुल मिलाकर रन बने हैं 28-7 का इस वक्त करंट रेट चलता हुआ बाबे सर, लेकिन देखना है आखिरी 2 ओवर का खेल स्लॉक ओवर में क्या। यहाँ पर अमान स्पोर्ट्स बिल्कुल धुमाधार बल्लेबाजी करती है,
और स्लो ओवर की अगर बात करें तो हमने देखा अक्सर टीमें रन बनाती है। आखिरी दौर के लिए आ रहे हैं मेरे साथी कमेंटेटर मैजिकल वॉइस ऑफ मराठी डॉक्टर गवली सर। देखिए गवली सर, 28 रन 4 विकेट, ये हमारे तमाम मान्यवर। आज वीआईपी डाइस पूरी तरह से शाम से जो भर गया है अभी भी भरा हुआ है। इसके लिए हम हमारे तमाम मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हैं जिन्होंने बाली ट्रॉफी में अपना रोल अदा किया। ये देखिए अहमद ढोले और फोकस मैन अजमल नासिककर, बैटिंग पावर प्ले लिया गया है। धन्यवाद शाहिद खान आणि धन्यवाद सतीक भावे। चार षटकांच्या समाप्तीनंतर धावसंख्या 28। ये आप देख सकते हैं अफजल इलाहाबादी को, बहुत ही मशहूर शायर अब्दुल रहमान अंसारी, कम्युनिकेशन मैन अबुल लैस के भाई, शाहिद पापा जुड़ चुके हैं, कयाम शेख, ठिकाने एक मेसेज येतोय खरं तर अमर अकबर अँथोनी ज्याप्रमाणे एकत्र झाले होते त्या या ठिकाणी सुद्धा सन्मान्य अल्ताफ जिवाली, कयामजी शेख, नेमजी शेख हे सुद्धा एकत्र आल्यामुळे इतकी मोठी स्पर्धा बघायला मिळते। आणि आमचे नेम शेख साहेब यांचे मित्र अशोक पाटील यांनी हा मेसेज दिलेला आहे, धन्यवाद अशोक पाटील। हा चेंडू मात्र उजव्या एसटीच्या बराचसा बाहेर जातोय आणि पंचांचा इशारा येतोय, वाईट बॉल। कोणती धावा झालेल्या आहेत याला, मात्र इनफील्डच्या वरून फटका खेळलेला आहे, चेडू जातोय तो डीप कव्हर सीमारेषेकडे, चेडू अडवण्यात यश मिळते, मात्र दोन धावा पूर्ण होत्या, फटक्यामध्ये एक ताकद झोकलेली नव्हती त्यामुळे चेंडू हा सीमारेषेच्या बाहेर जाऊ शकलेला नाहीये। दोन धावा मात्र मिळत आहेत आणि दोन धाव्याने धावसंख्या वाढलेली आहे, धावसंख्या होते 31। मन्सपोर्ट विरुद्ध एम एस सी नायगाव, यावेळेला मात्र अप्रतिम चेंडू, झेल सुटतोय, चांगला प्रयत्न केला झेल घेण्याचा, मात्र अवघड असा झेल होता, झेल सुटतोय, जीवनदान मिळते, बहुत ही मुश्किल चान्स हम कहेंगे। एनपीटी के कैप्टन और सोना देवी टेमगर के कैप्टन, आप दोनों को पांचवा ओवर जब खत्म होगा तो फाइव फॉर्चून रियल्टर्स टॉस बॉक्स में बैठना जरूरी है। गणेश सोमनाथ खेळण्यासाठी सज्ज होणार आहे, धावसंख्या आहे 32। नाणेफेक हरल्यानंतर अमान स्पोर्ट्स संघाने फलंदाजीला प्रारंभ केलेला आहे, गणेश याला मात्र लॉफ्ट केलेला आहे चेंडूला, चेंडू हव्याच्या सीमारेच्या बाहेर येतो बघायचं आहे आणि लॉंग ऑफ सीमारेषेच्या बाहेर जाणारा हा षटकार, टेरिफिक शॉट, मॅग्निफिसेंट स्ट्रोक प्लेड बाय द बॅट्समॅन सोमनाथ विथ दी स्ट्रेट बैट, लुक एट दैट मैक्स रूम एंड फर्मली ड्रिवन लॉफ्टेड स्ट्रोक डाउन द ग्राउंड, मैग्निफिसेंट स्ट्रोक, ट्रेमेंडस पावर एंड फंटास्टिक टाइमिंग। षटकार आणि धावसंख्या वेगाने वाढते, धावसंख्या झाली 38, 38। गणेश याला पुन्हा एकदा इनफील्डच्या वरून गॅप मधून फटका खेळला जातोय, चेंडू डिपिश पॉइंट सीमारेषेकडे जातोय, दोन क्षेत्रक चेंडूचा पाठलाग करतायत, मात्र चेंडू डिपिश पॉइंट सीमापार चौकार, डिलाइटफुल शॉट, डिलाइटफुल शॉट, क्लासिकल स्ट्रोक प्लेड बाय सोमनाथ, यू कैन सी देअर ब्यूटिफुल स्ट्रोक, लुक एट दैट वाइड हाफ वॉली ओवर द इनफील्ड, फर्मली ड्रिवन ओवर द इनफील्ड, कपला पांच साइज क्रॉस द पॉइंट बाउंड्री फॉर फोर, delightful stroke played by Ganesh, he is looking very confident now, run is moving very quickly, Ulam Sabir from team Aman Sport losing a toss batting first here, 42 for the loss of 4 wickets, अतिशय उत्कृष्ट फलंदाजी बघायला मिळते सोमनाथ द्वारा, सुरुवातीला एक षटकार मारला होता त्यानंतर एक क्लास फटका गॅप शोधली होती,
42 धावा झाल्या आहेत. आता मात्र एक चांगली धावसंख्या भासते, कारण पाचवं षटक हे मार्गस्थ आहे. याप्रमाणे धावसंख्या जर झाली तर 55 प्लस आकडा जाऊ शकतो. गणेश पुन्हा एकदा फटका खेळलेला आहे, मात्र यावेळी चांगलं क्षेत्ररक्षण होतंय. मिड ऑफला डायरेक्ट हिट बाद करण्याचा प्रयत्नही केला जातोय. अतिशय उत्कृष्ट क्षेत्ररक्षण होतंय. फक्त एकच धाव मिळणार आहे आणि धावसंख्या होती 43. चार फलंदाज बाद झालेले, धावसंख्या 43, 4-43. नाणेफेक हरल्यानंतर अमान स्पोर्ट्स संघाने फलंदाजीला प्रारंभ केलेला आहे. सुरुवात चांगली झालेली नव्हती, मात्र सोमनाथ यांनी चांगली फलंदाजी केलेली आहे. फुलटा चेंडू मात्र फायदा उचलता आलेला नाही आहे. बॅटला स्पर्श होऊन चेंडू यष्टीरक्षकाच्या हातात जातोय. निर्धावच्या रूपात चेंडूची समाप्ती. थँक्यू गौली सर. आइए एक इज्जत अफजाई प्रोग्राम की तरफ हम बढ़े. आइए हमारे बीच में आसिफ भाई हैं. मैं कयाम शेख से कहूंगा कि आसिफ भाई की इज्जत अफजाई आपको करना है, उन्हें खुशामदीद कहना है इस बाली ट्रॉफी में. आसिफ भाई गोल्डन इलेक्ट्रिक बहुत मशहूर हैं नायगांव के. आइए उनकी हम इज्जत अफजाई करें, उन्हें शॉल मोहब्बतों से उड़ाई जा रही है और ये मोमेंटो उनकी खिदमत में पेश किया जा रहा है. बैक टू क्रिकेट. एनपीटी के कैप्टन और सोना देवी टेमगढ़ के कैप्टन दोनों को टॉस बॉक्स में बैठना जरूरी है. धन्यवाद सिद्धि गावे. 5 षटकांच्या समाप्तीनंतर आता मात्र एक चांगल्या स्थितीमध्ये, कारण 4 षटकामध्ये फक्त 28 धावा होत्या आणि या षटकामध्ये 5व्या षटकात 15 धावा फटकावल्या. अजूनही 1 षटकाचा खेळ बाकी आहे आणि 10 जास्त धावा जर या षटकामध्ये आल्या तर मात्र जवळपास 55 लक्ष एक चांगलं लक्ष ठरू शकेल. हसण्याला येतोय गोलंदाजी करण्यासाठी अंतिम षटक. स्विच इट खेळण्याचा प्रयत्न, मात्र चेंडू बॅटच्या पट्ट्यामध्ये हवा तसा येत नाहीये. एकाच धावर समाधान मानावं लागतंय आणि धावसंख्या झालेली आहे 44. MSC नायगाव विरुद्ध अमान स्पोर्ट दोन संघामधला सामना. नाणेफेक हरल्यानंतर फलंदाजी करताना अमान स्पोर्ट्स 4-44. अंतिम षटक, 6वं षटक प्रगतीपथावर आहे. हसनेल गोलंदाजी करण्यासाठी, हजी समत सेट स्टँड करणं गोलंदाजी करण्यासाठी मार्गस्थ. अनिकेत खेळण्यासाठी सज्ज होते डावखुरा शैलीदार फलंदाज. यावर मात्र पोलचा फटका आणि पॉवरफुल डीप मिड विकेट सीमापार षटकार. नीट अँड क्लीन पिकअप जिसे क्रिकेट में कहते हैं. क्या खूबसूरत शॉट खेला है, वहां पे मूड को बना दिया है. ये देखिए छोटी गेंद थी, गेंद को आने दिया था, बैकफुट पे चले गए थे. पुल वंडरफुल, सक्सेसफुल, डिलाइटफुल एंड ब्यूटिफुल. आपण पाहू शकता पुलचा फटका आणि पॉवरफुल डीप मिडविकेट सीमाच्या बाहेर जाणारा अनिकेत त्याच्या बॅटमधून निघालेला हा षटकार आणि ह्याचबरोबर 50 धावा पूर्ण होत आहेत. अमान स्पोर्टच्या टाळ्यांचा आवाज मित्रांनो आपल्यापर्यंत पोहोचतोय. 50 धावा पूर्ण होत आहेत. ये आप देख सकते हैं अजमल नासिककर और DJ सुमित सालवी. मुस्कुराता चेहरा. हसनेर पुनेता गोलंदाजी मार्कवर लेफ्ट आर्म. फुलटा चेंडू आणि फटका खेळलेला चेंडू हवेत आहे. यावेळेला झेल होते का बघायचं आहे. आणि डीप मिड ऑफला एक चांगला झेल. अनिकेत त्याची खेळी संपुष्टात. अच्छी बल्लेबाजी की अनिकेत ने. आउट होके जा रहे अनिकेत. आखिरी ओवर चल रहा है और NPT के कैप्टन और सोना देवी के कैप्टन आज शब के आखिरी टॉस के लिए तैयार रहना है. देखना है सिक्सर मारने के बाद क्या हो गया, क्या बल्ला घूम गया जुड़ते हुए साइड लाइन पे. वैसे अनिकेत की कोशिश देखते हैं, अभी भी चांसेस हैं अच्छे बल्लेबाजी करने की. थैंक यू सो मच. ओवर टू द कमेंट्री बॉक्स. इस ऑलराइट पूजा. नक्कीच थोड़ा सा ड्यू फैक्टर है काम करतोय. चेंडू थोडा थांबून येतोय.
हसनेल फटका खेळला पुन्हा एकदा हवेत फटका खेळला चेंडू हवेत आहे क्षेत्ररक्षक चेंडूकाला येतोय बॅक टू बॅक झुबेर झेक घेतोय आणि बॅक टू बॅक हा दुसरा धक्का हॅट्रिक वर आहे हसनेन विकेट हॅट्रिक वर बॅक टू बॅक दोन धक्के दिलेले आहेत हॅट्रिक पूर्ण करते का बघायचं आहे आउट ओके डगआउट में जाते हुए जमीर पटेल डगआउट साहिल येतोय सहा फलंदाज बाद झालेले आहेत धावसंख्या मात्र अजूनही थांबलेले 50 साहिल नॉन स्ट्राइक रेंजला उभा असणार आहे आता खेळण्यासाठी सज्ज होणार आहे स्वप्नील हसमेल याला मात्र फटका खेळलेला आहे झेलवण्यासाठी संभावना नाही चेंडू जातोय तो धावबाद करण्याचा प्रयत्न केला जातोय आणि पंच तिसऱ्या पंचांकडे निर्णय सोपवत आहेत आमचे तिसरे पंच टी व्ही पंच अमित साळवी तिसऱ्या पंचांची मागणी केलेली आहे कारण पहिली धाव पूर्ण केली होती दुसरी धाव घेण्याच्या प्रयत्नात धावबाद पाहू शकतो आपण पुन्हा एकदा बघायचं आहे पंचांना थोडस अल्ट्रा स्लो मोशन मध्ये दाखवायचं आहे एकदा बघायचं आहे पंचांना हरी बत्ती जलती हुई फलंदाज क्रीज मध्ये सुखरूप पोहोचलेला आहे नाबाद अतिशय सुंदर प्रक्षेपण क्लीन अँड नीट टेलिकास्ट ऍक्शन रिप्ले आपण बघितलं याचं संपूर्ण श्रेय जाते प्रिन्स मूवीज रवी गुळवे यांची संपूर्ण टेक्निकल टीम शेवटचा चेंडू आहे यावेळी मात्र अप्रतिम चेंडू आहे निधावच्या रूपात फलंदाज बाद झालेला आहे यष्टीचीच झालेला आहे फलंदाज 52 धावा झाल्या आहेत आणि 53 धावांचं लक्ष आहे आणि मी आपणास घेऊन जातोय माझे सहकारी समालोचक व्हॉइस ऑफ ठाणे सिद्दीक भाभेजी यांच्याकडे धन्यवाद दोस्तों आज शब के आखिरी टॉस की तरफ हम बढ़े फाइव फॉर्चून रियल ट्रस्ट टॉस बॉक्स मुशीर नाचन सादात पटेल विष्णु चंदे और इंजीनियर अलीम फौजी स्पॉन्सर और खेलने वाली टीमें एनपीटी और सोना देवी टेमगर करेश मात्रे कैप्टन जे और इस वक्त टॉस बॉक्स में मैच रेफरी रमीज रईस जुड़ते हुए और इंतज़ार है पूजा सिंह का And I'm here, Siddiq ji. आइए हमारे दोनों फोकसमैन को मैं आवाज देना चाहूंगा अजमल नासिककर और शाहिद पापा सो जिनका मैं रोज शुक्रिया करती हूं इस इवेंट में बहुत अच्छा साथ निभाने के लिए अल्ताफ जी का अजमल नासिक एंड शाहिद पापा हमारे दोनों गेस्ट टॉस बॉक्स में आ चुके हैं आइए आखिरी सिक्का मैं आपको बता रहा हूं ZP और एक तरफ सरपंच ये दोनों
खारीपार और परिसर में चमक रहे हैं, यहाँ अल्ताफ बाली के साथ ये दोनों चमक रहे हैं। टॉस को जीता है सोना देवी टेमगढ़ ने, आइए उनको हम ये सिक्का बतौरे यादगार दे रहे हैं। और इसी के साथ हमारे आज के दिन के सबसे आखिरी मैच के टॉस को जीता है सोना देवी टेमगढ़ के कैप्टन शाहिद पापा, ये मुशीर नचन स्पॉन्सर गिफ्ट एम्पर दे रहे हैं। भारत गैस अस्पर बोलिंजकर कमर्शियल सिलेंडर दुनिया का बेताज बादशाह, रोलेक्स मेडिकेयर का फहद अलवी एंड मनसूब मुल्ला द्वारा दी गई ये देन, और ये ताज टोपी रियल स्टील वसीम अंसारी की सर पे रखते हुए। दोनों फोकसमैन का बहुत बहुत शुक्रिया, रमीज रईस आपका बहुत बहुत शुक्रिया, शब खैर, अल्लाह हाफिज। थैंक यू सो मच टू आवर गेस्ट फॉर बीइंग हियर। करेश मात्रे, आपने टॉस जीता है, क्या करना चाहिए? बैटिंग करेंगे। बैटिंग करेंगे, एनपीटी अच्छी टीम है। आज आपके क्या इरादे हैं कि 6 ओवर में कितने रन बनाना चाहेंगे? नहीं, ज़्यादा नहीं मारेंगे हम लोग, टारगेट के हिसाब से खेलेंगे, हम लोग को खाली मैच जीतने का ये हम लोग सोच के आए। ये बताइए कि टीम में कोई रद्दो बदल है जो पिछला प्ले 11 खेला था? वही हम लोग थोड़ा सा ट्राई करेंगे। करेश मात्रे जी, आपने जब उस रात को खेला था मैच यहाँ पर, आपकी टीम को देखने के लिए उतनी रात को भी लोग जग रहे थे, इतना रोमांचक गेम खेला था आप लोगों ने, और लास्ट तक टिक कर आपने हाफ सेंचुरी मारी थी, क्या वैसा ही कुछ हमें आज भी देखने मिलेगा? मैं मेरा अपना नेचुरल गेम खेलूंगा और 100% दे दूंगा। कितने रन का टारगेट देना चाहेंगे अपोनेंट टीम को? 60 प्लस तक हम लोग ट्राई करेंगे। करेश, एक सवाल, हालांकि उस रात भी आपने अर्धशतक लगाया, चारों बाली ट्रॉफी खेले, मेरा अपना मानने मापोली के सामने जो अर्धशतक आपने लगाया था जिसमें आपने शॉट ऑफ द बाली ट्रॉफी खेला था, वहीं आपकी यादगार इनिंग है, यादगार मोमेंट है या कोई और है? हाँ, वो तो मेरा बेस्ट शॉट ऑफ द टूर्नामेंट था बाली ट्रॉफी का, और बेस्ट शॉट ऑफ द ईयर भी था, और वही मैं इनिंग अभी भी ये मैच में खेलने की ट्राई करूंगा। ऑल द बेस्ट। हमारे साथ जुड़ चुके हैं एनपीटी के कैप्टन, सबसे पहले बताइए आप टॉस जीतते तो क्या करते? फील्डिंग करने वाले थे। और आपको फील्डिंग मिली, रीज़न क्या है? चेसिंग मुश्किल है, उसके बावजूद आप फील्डिंग लेने वाले थे? अपना नेशनल गेम खेलेंगे हम लोग, देखें वो क्या होता है। वो 8 बैट्समैन के साथ खेली है, उनको कहां तक रोकने का इरादा? 60 पास तक तो रोकने का प्रयास करेंगे। आपने फील्डिंग चूज किया है रात के टाइम पे, क्या आपके गेंदबाज बहुत ज्यादा स्ट्रांग हैं? हां, गेंदबाज स्ट्रांग है हमारे। आप दोनों ही एक्सपीरियंस खिलाड़ी हैं और आपकी टीम भी एक्सपीरियंस है, तो कैसा लग रहा है आपको कि कितने रन तक आप लोग रोक पाएंगे उन लोगों को? 60 प्लस तक रोकने का कोशिश करेंगे, वो बड़ी टीम है, हम अभी नए खेल रहे हैं। लेकिन कोई मानसिक दबाव तो नहीं? नहीं नहीं, दबाव नहीं। All the best both captain. The news from the toss box is Sona Devi won the toss. They decided to the bat first. It back to the commentary box. Thank you so much and all the best to both of you. So thank you Siddiq Babel, thank you Pooja Singh. Thank you Gavli sir. त्रेपन्न धावांचं लक्ष्य आहे। आजचा जो शेवटचा सामना होणार आहे, सामन्यामध्ये एनपीटी स्पोर्ट्स विरुद्ध सोनादेवी टेमगर, आणि सोनादेवी टेमगार संघ कर्णधार करेश म्हात्रे यांनी नाणेफेक जिंकून फलंदाजी करण्याचा निर्णय घेतलेला आहे। पुन्हा एकदा आपण मैदानावर जाऊया। 53 धावांचं लक्ष्य आहे एम एस सी नायगाव संघासमोर।
अमन स्पोर्ट्स संघाने ठेवलेला आहे. क्षेत्ररक्षण लावलं जात आहे अम्मा स्पोर्ट संघाकडून. आणि एम एस सी नायगाव संघाची सलामीची जोडी ही खेळपट्टीवर गेलेली आहे. गेम ऑन की शुरुआत होने जा रही है. टेन नाइन एट सेवन सिक्स फाइव फोर थ्री टू वन गेम ऑन. क्या फील्डिंग रही वहां पर खिलाड़ी ने की अप्रतिम क्षेत्ररक्षण त्या क्षणी तत्परतेने फेकी केलेली आहे. ही फार महत्त्वाचं होतं, स्वतःला झोकून दिलं होतं. शुभारंभ झालेला आहे, एक धाव पूर्ण झालेले आहे, 53 धावांचं लक्ष्य आहे. यावर मात्र अपील केलं जातंय, पायचीचा अपील केलं जातंय. पंचांचा लेगबायचा इशारा येतोय. पंचाने बघितलेलं होतं की चेंडू हा उद्व्यष्टच्या बाहेरून जात होता, अपील केलं होतं, अपील फेटाळून लावत आहेत. पंच फारुक बाडी यांनी लेगबायचा इशारा केलेला आहे. 51 धाव मिळते, धावसंख्या झालेली 2. इस वक्त अरफात खरबे की तरफ से रविश और मिराज को ऑल द बेस्ट आया है. याला तर इनफील्डच्या वरून फटका केलेला आहे आणि चेंडू जातोय डीप कव्हर सीमारेषेच्या बाहेर. 4 धावांसाठी चौकार. बहुत बढ़िया स्ट्रोक वहां पर अखिल के बल्ले से आता, शॉर्ट गेंद थी और उसको इनफील्ड के ऊपर से खेल लिया था. बेहतरीन स्ट्रोक, गेंद कवर में चले गई थी 4 रन के लिए. इस चौकी की मदद से स्कोर 4 रन पर, 6 रन पर. इस वक्त हमारे बीच में नगर सेवक शाप मोमिन साहब आ चुके हैं. वेलकम सर, बाली ट्रॉफी 2019 में आपका इस्तकबाल है. याला पुन्हा एकदा कट केलेला आहे चेंडू, चांगलं क्षेत्ररक्षण होतोय शॉर्ट कव्हर पॉईंटला आणि एक धाव मात्र पूर्ण होते. वॉर्न केलं जाते, पंच वॉर्निंग देतात खेळपट्टीवरून जे धावली धावतायत फलंदाज, वॉर्निंग दिली जाते कदाचित यानंतर पेनल्टीचा सामना करावा लागेल. सातत्यानं आपल्याकडून जर ही चूक झाली तर पेनल्टीचा सामना करावा लागेल. भिवंडी इंजापूर शहर महानगरपालिकेचे विद्यमान नगरसेवक सन्माननीय शाप मोमिन यांचं आगमन झालेलं, आपलं हार्दिक स्वागत आहे बाली ट्रॉफी 2019 मे. यावेळेला मात्र पुढे येऊन स्टेप आउट होऊन खेळण्याचा प्रयत्न. या स्पर्धेचे सर्वे सर्वा सन्माननीय अल्ताफजी बाली सर, शाहीदजी पापा, अजमलजी नाशिकर आणि पायनियर स्पोर्ट्स यांच्या वतीने सर आपलं मनापासून हार्दिक स्वागत आहे. दैवत पुणे गोलंदाजीसाठी. निकलेश यावर मात्र हुकचा फटका आणि चिडू जातोय तो लॉंग लेग सीमारेषेकडे आणि सीमारेषेच्या पलीकडे 4 धावांसाठी चौकार. बहुत बढिया स्ट्रोक इस वक्त निकलेश के बल्ले से आया था, पुल कर या गेंद बाउंड्री की तरफ चले गई थी 4 रन के लिए. ओवर की समाप्ति होती हुई, एक ओवर की समाप्ति पर स्कोर 11 रन. बघितलं आपण रिप्ले मध्ये कंट्रोल हुक शॉट खेळलेला होता, कंट्रोल हुक शॉट आणि चेंडू लॉंग लेग सीमारेच्या पलीकडे गेला होता. 4 धावांसाठी चौकार आणि चौकारने धावसंख्या वाढते, धावसंख्या झालेली 11. एक चांगली सुरुवात मजर खान आपण बघितलेली आहे, कारण 53 धावांचं जे लक्ष आहे, लक्ष्याचा पाठलाग करताना आस्किंग रन रेट आहे जी आवश्यक धावगती आहे, याही पुढे जाऊन सुरुवात केलेली आहे.
अपन मान्यवर कक्षा मध्ये पाहू शकता। आता ज्यांचं आगमन झालेलं आहे भिवंडी विजापूर शहर महानगरपालिकेचे विद्यमान नगरसेवक सन्माननीय श्री शाह मोमीन साहेब, आपलं हार्दिक हार्दिक स्वागत आहे, आपका हार्दिक स्वागत आहे। टेनिस क्रिकेटचा हा सर्वात मोठा शो आहे, विश्वामध्ये बाली ट्रॉफी 2019 आणि सगळ्या ठिकाणी या स्पर्धेची चर्चा आहे, केवळ भिवंडी नव्हे ठाणे नव्हे संपूर्ण भारतामध्ये या स्पर्धेची चर्चा आहे। बिन बाद 11 दुसरा षटक घेऊन गोलंदाज स्वप्नील, याला पुन्हा एकदा जागेवर न खेळले, शॉर्ट कव्हरला चेंडू होते आणि सहज घेते धाव घेतले, हे फार महत्वाचं आहे। चेंडूला खेळल्याबरोबर जो धाव घेण्याचा प्रयत्न केला जातो यामध्ये यश येते, चपळ असणं फार गरजेचं आहे, रनिंग बिटवीन द विकेट चांगली असणं फार गरजेचं आहे। फजल खान, बिल्कुल गौली सर, रनिंग बिटवीन द विकेट जो आहे वो जरूरी भी है, दोनों जो खिलाड़ी रहते हैं वो कमिटमेंट भी रहना जरूरी है। निकलेश खेळण्यासाठी सज्ज होते, स्वप्नील शॉर्ट रन अप, याला पुन्हा एकदा फक्त हलकी हाताने खेळले, लोअर बॉटम मेंटल पोस्ट आणि धाव घेण्याचाही प्रयत्न केलेला आहे। एक चांगली रणनीती, लाईफलाईनचा वापर केला जातोय मजर खान, कारण क्रिकेटची लाईफलाईन एकेरी दुहेरी धाव आहे, नो डाऊट मुंबईची लाईफलाईन बेस्ट आणि लोकल आहे, पण क्रिकेटची लाईफलाईन जी आहे ती एकेरी दुहेरी धाव आहे। बिल्कुल, यहाँ पर शुरुआत भी उसी तरह की हुई है, एक दो में शुरुआत हुई है, लेकिन जब खराब मिल गेंदें मिल रही तो दोनों बल्लेबाज उसके ऊपर अटैक भी कर रहे हैं। 13 धावा झालेले स्वप्नील, याला मात्र चेंडू बॅटच्या पट्ट्यामध्ये हवा तसा येत नाही, एक तुरटी धाव पूर्ण करण्याचा प्रयत्न केला जातोय आणि पूर्ण केली जाते, रनिंग बिटवीन द विकेट जबरदस्त बघायला मिळते। देखिए गौली सर, दोनों ही बल्लेबाज ये माइंड सेट लेकर आए कि हमें को अगर अच्छी गेंद मिली तो उसको सम्मान देंगे, खराब गेंद को ही हम बड़े हिट में कन्वर्ट करेंगे। अगदी बरोबर, एक समन्वय बघायला साधला जातोय, यस नो वेट या तीन गोटीचं मिश्रण बघायला मिळते। धाव संख्या झाली 14 स्वप्नील, यावर मधला हुकचा फटका आणि चेंडू जातोय डीप फाइनल सीमारेषेच्या बाहेर, 4 धावांसाठी चौकार। बहुत बढ़िया स्ट्रोक इस वक्त निकलेश के बल्ले से आया, शॉर्ट गेंद थी और उसको हुक कर दिया था, गेंद बाउंड्री के बाहर जाती हुई 4 रन के लिए। इसी तरह की गेंदों का इंतजार कर रहे दोनों ही बल्लेबाज कि कब हमारी तरफ खराब गेंद आए और कब हम अच्छे स्ट्रोक में उसको बदले। इस चौकी की मदद से स्कोर हम देखें तो इस वक्त बिना किसी विकेट के नुकसान पर 18 रन। कंट्रोल हुक शॉट खेळलेला होता आणि चौकार आणि धावसंख्या वेगाने वाढते, 18 धावा झालेत 18 स्वप्नील, याला पुन्हा एकदा स्वीपचा फटका खेळलेला आहे आणि चेंडू डीपी स्क्वेअर लेग सीमारेषेच्या बाहेर जातोय, बॅक टू बॅक दुसरा चौकार। बिल्कुल, बहुत बढिया स्ट्रोक, बॅक टू बॅक दो बाउंड्री, अपने पैरों को फोल्ड कर वहां पर स्ट्रोक खेला था, बैठक स्ट्रोक और गेंद बाउंड्री के बाहर जाती हुई, स्कोर 18 रन पर। बहुत बढ़िया रिप्लाई इस वक्त 22 रन, बहुत बढ़िया रिप्लाई इस वक्त हम देखने को मिलता हुआ निकलेश और अखिल दोघांमध्ये एक समन्वय बघायला मिळतो, ताळमेळ बघायला मिळतो, एक चांगल्या चेंडूचा सन्मान केला जातोय, खराब चेंडूचा समाचार घेतला जातोय, बघितला आपण रिप्लेमध्ये कशा प्रकारे फटका खेळलेला आहे, स्वीप केला होता चेंडूला आणि ह्यालाच म्हणतात मित्रांनो क्रिकेट, चांगल्या चेंडूचा सन्मान करायचा आणि खराब चेंडूचा समाचार घ्यायचा आणि चेंडूला सीमारेषेचा रस्ता दाखवायचा। 22 धावा झालेले आहेत, एक दमदार सुरुवात, ते 53 धावांच्या लक्षाचा पाठलाग करताना स्वप्नील, याला कव्हरच्या दिशेने फटका, चांगलं क्षेत्ररक्षण होतंय, अप्रतिम फटका होता, दोन्ही गोष्टी बघायला मिळाल्या आहेत, चांगला फटका बघायला मिळाला आहे, तेवढ्याच तर चांगल्या दर्जाचे क्षेत्ररक्षण बघायला मात्र अतिशय वेगात एक धाव पूर्ण केली जाते। बिलकुल, बहुत बढिया स्ट्रोक था, उससे बढ़कर फील्डिंग रही थी वहां पर कवर की दिशा में, शॉर्ट कवर की दिशा में। इज अ ओवर टू आइए, एक इज्जत अफजाई प्रोग्राम की तरफ हम बढ़े हैं, जोर टू हरीश पंड्या।
बैटिंग पावर प्ले घेतले होते। हमारे बीच नगर सेवक शाफ मोमिन साहब आए हुए हैं और उनका हम सत्कार कर रहे हैं। मैं नईम शेख से गुजारिश करूंगा कि उनका स्वागत और सत्कार किया जाए, शॉल ओढ़ाकर गुलदस्ता देकर और सम्मान चिन्ह देकर उन्हें सम्मानित किया जाए। बहुत बहुत शुक्रिया शाफ मोमिन साहब, आज आप हमारे बीच तशरीफ लाए हैं खिलाड़ियों की हौसला अफजाई के लिए। थैंक यू। ओवर टू कमेंट्री बॉक्स। सो थैंक यू हरीश जी, एक दमदार शुरुआत बघायला मिळते कारण धावसंख्या वेगाने वाढलेली, धावसंख्या झालेली 23। इस बार अक्षय की ये गेंद राइजिंग गेंद थी, उसको कट करना चाहते थे निकलेश, अच्छी गेंद डॉट गेंद के साथ ओवर की शुरुआत की इस वक्त अक्षय ने। दो ओवर की समाप्ति पर हम स्कोर देखें तो इस वक्त एमएससी नायगांव ने स्कोर किया है 23 रन बिना किसी विकेट के नुकसान पर। इस वक्त अखिल और निकलेश बहुत बढ़िया बल्लेबाजी कर रहे हैं, मैंडेटरी पावर प्ले जो था गौली सर पूरी तरह से फायदा उठाया दोनों ही बल्लेबाजों ने। इस बार अपने आप को शफल करके खेलना चाहते थे, वहां पर एक बार फिर से बैटर स्ट्रोक खेलना चाहते थे निकलेश, लेग बाय के रूप में एक रन स्कोर हम देखे तो 24 रन पर। बिना किसी विकेट के नुकसान पर एमएससी नायगांव। अक्षय इस वक्त अच्छी गेंदबाजी कर रहे और इस बार सामना करेंगे अखिल। इस बार और पिच गेंद थी, लंबा हिट लेने की कोशिश, ऊंचाई ज्यादा है और लंबाई कम और अखिल की पारी समाप्त। पहला झटका लगता हुआ इस वक्त एमएससी नायगांव को अखिल के रूप में, जो बैक थ्रो के इंतजार कर रही थी यहां पर वो इस ब्रेक थ्रो मिलता हुआ। ये पाहू शकता आपण रिप्ले मध्ये लॉन्ग ऑन क्लिअर करण्याचा प्रयत्न, पण उंची जास्त होती, लांबी मात्र कमी, सीमारेषेच्या बाहेर जाऊ शकलेला नाही आणि एक लॉन्ग ऑन सीमारेषेचा चांगला छेद घेतला जातोय। तो इस वक्त अखिल साइड लाइन से जुड़ते हुए वहां पर हमारी साइड पर खड़ी हुई है पूजा सिंह। सो हमारे साथ एमएससी नायगांव टीम के कैप्टन जुड़ चुके हैं, बहुत ही बेहतरीन कोशिश की आपने, एक अच्छा मोड़ देने की कोशिश की मैच को, पर आखिरी विकेट में शायद आपका शॉट सिलेक्शन सही नहीं हुआ। मारने गया था कवर पे लेकिन एज लग के उधर चला गया। ये बैड लक था आज का? नहीं बैड लक नहीं बोल सकते। अभी जीत की तैयारी कितनी है आपकी, आपके प्लेयर्स से आपको कितनी उम्मीद है? प्लेयर से तो 100% उम्मीद है। तो जीत का मैदान आज फतेह करेंगे इंशाल्लाह। शुक्रिया, ओवर टू द कमेंट्री बॉक्स। थैंक यू पूजा। तो पहला विकेट इस वक्त गिरता हुआ अखिल के रूप में, आउट होने से पहले अखिल ने 7 रन बनाए, उनकी जगह लेने के लिए किलर मिलर फिरोज। लेकिन अगर हम बात करें अक्षय की तो इस वक्त बहुत बढ़िया गेंदबाजी कर रहे, इस बार अपने स्ट्रोक को चेक किया है वहां पर, बहुत बढ़िया स्ट्रोक डॉन डिग्रॉन, 4 रन आता हुआ निकलेश के बल्ले से। इस चौके की मदद से स्कोर तेजी से आगे दौड़ता हुआ 28 रन पर, बहुत बढ़िया स्ट्रोक खेला था निकलेश ने। ऑन दी अप फटका बगला में रहे, ऑन दी अप टिपिकल फटका बगला ने, एक टप्प्याला चेंडू लॉन्ग ऑफ सीमारेच्या बाहर गेला, 4 धावांसाठी चौका। वैसे भी निकलेश ने पिछले मुकाबले में बहुत बढ़िया बल्लेबाजी की थी, और हम फिरोज की बात करें तो यूतिका स्पोर्ट्स के सामने उन्होंने अर्धशतक लगाया था नाना चषक में, वो भी चेसिंग करते हुए, और उनका बाखूबी साथ दिया था तवाब ने। एक बार फिर से उठाकर खेला है, ये भी जाएंगी बाहर, देखना है क्या इशारा आता है वहां से एम्पायर फारूक बड्डी सर का। बहुत बढ़िया बल्लेबाजी इस वक्त करते हुए निकलेश, ये देखिए अपना अलग एक अंदाज है फारूक बड्डी सर का, 6 रन का इशारा आता हुआ। जबरदस्त फटका बघायला मिळालेला आहे, आपण पाहू शकता रिप्ले मध्ये परफेक्ट हाफ बॉल घेऊन लॉफ्ट केलेला होता वाइड ऑफ लॉन्ग ऑफ सीमारेषेच्या बाहेर जाणारा निकलेश याच्या बॅट मधून निघालेला हा षटकार, दुसऱ्या अँगल मध्ये सुद्धा आपण पाहू शकता, क्लीन अँड नीट टेलिकास्ट।
प्रिंस मूवीज द्वारा बघायला मिळते. अच्छी बल्लेबाजी इस वक्त करते हुए निकलेश और अक्षय पहली गेंद पर जीरो, दूसरी पर लेग बाय और तीसरी पर विकेट, लेकिन उसके बाद की दो गेंद पर जम के खबर लिए निकलेश ने. इस बार स्विच हिट खेला है और ये भी जाएंगी, देखना है बाहर. वन बॉस में गेंद बाउंड्री के बाहर जाती हुई चार रन के लिए. निकलेश इस वक्त फायर करते हुए. एब्सोल्युटली ट्रू, निकलेश ऑन फायर. हे पाहू शकता स्विच हिट, रिव्हर्स हिटचा फटका आणि चिन्हू जातोय डीप कव्हर सीमारेषेच्या बाहेर. चार धावांसाठी चौकार. आक्रमण केले, अटॅक इज अ बेस फॉर्म ऑफ डिफेन्स. आक्रमण हे बचावाचं साधन. आणि हळूहळू मात्र विजयाकडे वाटचाल करताना दिसतोय एम एस सी नायगाव संघ, कारण तीन षटकांचा खेळ पूर्ण झालेला आहे आणि धावसंख्या झालेली आहे 38 धावा. महागडं षटक पडतोय की या षटकामध्ये तब्बल 15 धावा दिलेल्या आहेत. तीन ओवर की समाप्ति पर 38 रन. अब 18 गेंदों में गौली सर, यहां से जो रन चाहिए वो है 15 रन. और देखना है अब अमन स्पोर्ट्स कौन सा अपना गेंदबाज यहां पर लाते जो रनों पे रोकथाम लगाए और गुच्छों में विकेट ले. अठरा चेंडू आणि 15 धावांची आवश्यकता, एक सोपं समीकरण आहे. 53 धावांच्या लक्ष्याचा पाठलाग करताना एक दमदार सुरुवात. सुरुवातीला सलामीवीरांनी एक दमदार सलामी दिली होती, त्यानंतर मात्र अखिल बाद झाला होता. मात्र अखिल बाद झाल्यानंतर सर्व सूत्र हातात घेतली होती ते निकलेश याने. आक्रमण केलेलं आहे. इस बार कट करना चाहते थे इस गेंद को फिरोज. अच्छी गेंद रही अभी की. डॉट गेंद के साथ ओवर की शुरुआत की है. इसी तरह की गेंदबाजी करनी होगी और गुच्छों में विकेटें लेनी होंगी गौली सर, क्योंकि रन जो यहां से चाहिए वो है 15 और गेंदें बहुत ज़्यादा बची. अब तक 17 गेंदें बची है, लेकिन बल्लेबाजी इस वक्त जो निकलेश कर रहे हैं बहुत बढ़िया बल्लेबाजी. इस बार उठाकर खेलने की कोशिश थी वहां पर. अच्छी गेंद, घूम कर खेलना चाहते थे. अंधाधुंध बल्लेबाजी इस वक्त करते हुए फिरोज. सोळा चेंडू आणि 15 धावांची आवश्यकता. पण एक आहे मजर खान की फक्त एकच फलंदाज बाद झाले, अजूनही 9 विकेट्स बाकी आहेत. इस बार उठाकर खेला है, देखना है वहां पर खिलाड़ी मौजूद है डीप में. और फिरोज की पारी समाप्त होती हुई. दो गेंदे डॉट करने के बाद जो प्रेशर आ रहा था वही प्रेशर हमें नजर आया. सही तरीके से टाइम नहीं कर पाए थे इस स्ट्रोक को फिरोज. दूसरा झटका लगता हुआ एमएससी नायगाव को फिरोज के रूप में. त्याचं कारण आपण बघितलेलं आहे की हा उजव्याच्या बाहेर जाणाऱ्या चेंडूला खेचून मारलं होतं, पुल करण्याचा प्रयत्न केला होता, त्यामुळे टायमिंग बरोबर झालेलं नव्हतं आणि मिडविकेटला क्लिअर करता आलेलं नाही. आणि फिरोज याची खेळी शून्यावर संपुष्टात आलेली आपण पाहू शकता रिप्लेमध्ये कशाप्रकारे तो फटका खेळलेला होता. तो इस वक्त निराश कदमों से लौटते हुए फिरोज. तीन गेंदों का सामना किया और कोई रन नहीं बनाए. और अब अगले बल्लेबाज इस वक्त तवाब. तवाब ने आज फील्डिंग बहुत अच्छी की थी गौली सर. क्या थ्रो लगाया था उन्होंने, अब पूरी जोश में आ गए थे उसके बाद तो. और उसी तरह की बल्लेबाजी भी करनी होगी जोश और खरोश के साथ. नक्कीच एक जो धावबाद जो केला होता तो पाण्यासारखा तवाब याने. इस बार अच्छी गेंद रही अभी की. बैठक स्ट्रोक खेलना चाहते थे वहां पर निकलेश. एक रन आएगा इस गेंद पर लेग बाय की शक्ल में. और हम निकलेश को देख रहे हैं गौली सर के, वो ज्यादा सफल हो रहे हैं और बैठक स्ट्रोक ज्यादा वो खेल रहे हैं, जिसमें कुछ हद तक उनको कामयाबी भी मिली है. देखिए ज्यावेळा आपण बघितलं स्वीपचा फटका खेळायचा खेळायचा होता ऑन साइडला, चेंडू मात्र जाते पॉइंट कडे. जायचं होतं ठाणा, पोहोचतोय मात्र पुन्हा. एक
इस बार अच्छा कनेक्ट किया लेकिन डीप में खिलाड़ी मौजूद है, कैच ड्रॉप किया वहां पर खिलाड़ी ने, जीवन दान मिलता हुआ इस वक्त तब आपको क्या कहेंगे गौली सर, जहां पर जरूरत है विकेटों की वहां पर अब क्या छूट रहे हैं? नक्की झेल घेतला असता थोडासा दबाव टाकण्याची संधि होती, एक तर तुमच्याकडे जेव्हा धावा कमी असतात तेव्हा अशा प्रकारचं क्षेत्ररक्षण जे असतं ते आपल्या संघाला मारक ठरतं, पराभवाकडे घेऊन जात असतं। इस बार स्विच हिट खेलना चाहते थे निकलेश, एक रन है इस गेंद पर, इस एक रन की मदद से स्कोर धीमे से आगे खिसकता हुआ चौथे ओवर में दो विकेट गंवाने के बाद 41 रन। बहुत बढ़िया गेंदबाजी की है अभी ने, एक विकेट भी उनको सिर्फ 3 रन खर्च किए। बिल्कुल बाबे सर, अब यहां से जो रन चाहिए वो है 12 गेंदों में 12 रन, और बिल्कुल जिस तरह भावेश पवार ड्रॉप सीन के हीरो है उसी तरह हमारे कमेंट्री के ड्रॉप सीन के हीरो सिद्दीक भावे सर आएंगे। मैं तो सहमत नहीं हूं, मैं ऐसे बताशी सहमत नहीं है, ऑल टाइम हीरो है सिद्दीक भावे जी, ऑल टाइम हीरो। लेकिन मजर खान आप तो कल हीरो ही बन गए क्योंकि फटा पोस्टर और निकला हीरो का जो वीडियो है वो अभी तक 35 लाख लोग देख चुके हैं और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया पे भी पहुंचा है। जी हाँ बाबे सर, लेकिन साथ में आप भी तो थे। 12 गेंदों में जीतने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया मजर खान, 12 रन चाहिए। इक्वेशन बहुत आसान है, रन टू बॉल इक्वेशन है, विकटे काफी हाथ में है एमएससी नायगांव के। आप देख रहे हैं आए दिन बाहर के बेस्ट ऑफ इंडियन क्रिकेट बाली ट्रॉफी 2019। इस बीच गेंद अपील LBW की, हाउ इज टैट का सवाल पूछा, ये देखिए ओवर थ्रो, इसे कहते हैं गरीबी में आटा गीला करना, दुष्काला तेरवा महीना, लेग बाय, देखना चाहेंगे बार अपील की थी वहां पर LBW की। ये देखिए किस तरह से, यस बहुत अच्छा निर्णय अंपायर फारूक बर्डी का, इंपैक्ट ऑफ स्टंप के बाहर, लेकिन अच्छी कोशिश कर रहे हैं दैवत, राइट आर्म ओवर द विकेट जाते हुए बोल डंडा गया सैर करने, क्या
मैच में गर्मी आती हुई बयालीस रन चार विकेटों के नुकसान पे, विकेटें बहुत है लेकिन देखना है कि यहाँ पे हैट्रिक पूरा करते हैं या नहीं। अब तक मात्र एक हैट्रिक हुआ है, दैवत मोहम्मद एक हैट्रिक कर चुके हैं। राइट आर्म ओवर द विकेट, रविश ने घूम के मारने की कोशिश की, बल्ले का मुंह जल्दी खोल दिया, गेंद लुढ़क कर पहुंची डीप स्क्वायर लेग पर, एक रन बनता हुआ स्कोर में, 43 रन चार विकेटों के नुकसान पे। कमाल का मैच देख रहे हैं आप, देखना है कि फंडोले नगर की इस टीम के पास अगला फंडा क्या है, जबकि दर्शक भरपूर एंटरटेनमेंट का फंडा लेके आए हैं। दैवत राइट आर्म ओवर द विकेट जाते हुए तवाब को खींच के मारने की कोशिश, ऊपरी सिरा लगा है, गेंद पहुंची है डीप में, एक से ज्यादा कुछ भी नहीं। देखिए कवली सर, अगर आप तेज गेंदबाज हैं और आपके पास यॉर्कर या शॉर्ट पिच गेंदे नहीं तो आप तेज गेंदबाज नहीं। यही कारण था कि गेंद इतनी तेज आई थी और ऑफ स्टंप से खींचना चाहते थे तवाब, मिस टाइम कर बैठे। कमाल का मुकाबला, सर्दी में भी गर्मी का एहसास। दैवत राइट आर्म ओवर द विकेट जाते हुए सामना करेंगे रविश, तालुका क्रिकेट के सबसे हसमुख प्लेयर। ओहो हेलीकॉप्टर स्ट्रोक हवा में, लेकिन मैच को छोड़ दिया दैवत ने, ये कैच नहीं बल्कि मैच छोड़ दिया, क्योंकि रन भी बना और विकेट भी नहीं बचा। एक ओवर और कितने रन, 6-7 का इक्वेशन। तालुका क्रिकेट में अभी तक 5 बार ऐसा हुआ है कि 6 गेंदों में 6 रन नहीं बने आखिरी ओवर में इस सीजन में। सुपर झेल सोडला जातोय, कॅचेस विन द मॅचेस, पकडा कॅच जिंका मॅच हे समीकरण क्रिकेटमध्ये असतं। आंतरराष्ट्रीय खेळामध्ये सुद्धा आपण कित्येक वेळा बघितलेलं आहे, झेल सोडल्यानंतर सामन्याला कशा प्रकारे काळाटी मिळते। वर्ल्ड कप 99 सामना मला आठवतोय, हर्षल गिब्स यांनी जेव्हा स्टीवचा झेल सोडला तेव्हा स्टीव आणि सांगितलं होतं, यंग मॅन यू आर नॉट ड्रॉप द कॅच, यू ड्रॉप द वर्ल्ड कप। अरे वो काय को जाते, रोहित शर्मा का कॅच तो 4 पे छूटा था, 264 ठोका, जो आज तक वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट का सबसे इंडिविजुअल स्कोर हाईएस्ट है। 4 पे कैच गिरा दिया था आसान सा रोहित शर्मा का। देखिए 3 ओवर में 38 रन बनाए थे और 3 ओवर में 15 बनाने के लिए यहां पे नाक में दम कर रखा है। सुमित डीजे भी वहां नजर आए थे, अभी अभी बताया गया था, फुटानकर थे शिव ग्राफिक्स के, ये हमारा वीआईपी डाइस। अब्दुर्रहमान अंसारी, शाहिद पापा, इरशाद मोमिन। पहली गेंद बहुत ही करारा ऑन ड्राइव, फील्डर मौजूद है, दूसरे के लिए पलट चुके हैं और अपील और आउट। गवली सर लगता है कि मैच रंग लाएगा। तवाब आउट होके जा रहे हैं, लगता है कि रन जब आपको लेना है तो हिरन बनना होता है, लेकिन थोड़ा सा रिस्क लिया था वहां पे दूसरे रन का और तवाब ने आउट होने से पहले 2 रन बनाए, लेकिन तवाब एक अच्छे क्रिकेटर है। मैं चाहूंगा पूजा के आप उनका ओपिनियन ले कि मैच की स्थिति क्या है। जी साइड लाइन पर हमारे साथ तवाब जुड़ चुके हैं, जैसे कि सिद्दीक जी ने कहा आप बहुत अच्छे प्लेयर हैं और 2 रन बनाकर आउट हुए हैं, आप प्रेशर आ गया है क्या आप लोगों पर? प्रेशर नहीं आया, एक ओवर 6 रन 7 रन चाहिए तो पहले ही 2 बॉल पे
डबल भाग के थोड़ा स्कोर कम करना चाहते थे, बैट उधर अटक गई तो थोड़ा लेट पहुंचा। तो यहाँ पर पिच पर दौड़ने के लिए हिरन बनना जरूरी है, तो आप हिरन नहीं बन पाए? नहीं, वो बैट अटक गई उसके वजह से मैं रुक गया। देखते हैं, जैसे कि मैच में बहुत ही गर्मी आ गई है क्योंकि रविश वहां पर हैं, देखते हैं क्या कमाल करते हैं। थैंक यू सो मच, ओवर टू द कमेंट्री बॉक्स। इट्स ऑलराइट पूजा, बैट उनकी फंस गई थी लेकिन मैच भी तो फंस गया है। अभी इस मरतबा बल्ले के अंदर लगी है, एक रन बना है, दूसरे के लिए पलटना चाह रहे हैं लेकिन इस मरतबा खतरे को महसूस किया। प्रेशर बल्लेबाज पे, प्रेशर गेंदबाज पे, प्रेशर फील्डरों पे, प्रेशर देखने वालों पे, प्रेशर 4-5 का इक्वेशन। ये समय हमेशा बाली ट्रॉफी में एक रोमांचक मैचेस का समय बन चुका है, कुछ भी हो सकता है, एनीथिंग हैपन। ये देखिए दर्शक, फंडोले नगर अमान स्पोर्ट के सपोर्टरों को दिखाया जा रहा है। चार गेंदों में 5 रन, सामना कर रहे बैट्समैन अनस। अभी अनस के लिए ट्राइब किया गया इनको कवस में, एक रन बना, दूसरे के लिए जा रहे, थ्रम्बल किया, थ्रो पहुंचा, 2 रन पूरे। ऐसी स्थिति में अगर गेंद हाथ से छूटी मानो मैच हाथ से छूटा। ये देखिए क्या कंपैरिजन ग्राफिक दिखाया जा रहा है, प्रिंस मूवीज ऑपरेट कर रहे हैं उससे महास खान, कमाल का टेलीकास्ट, 3-3 का इक्वेशन। अब ये मैच थोड़े कमजोर दिल वालों के लिए नहीं बचा है। अभी हाजी समस्त सेट स्टैंड की तरफ से गेंदबाजी कर रहे हैं अनस के लिए, अच्छी गेंद, ड्राइव किया गया इनको लॉन्ग ऑन पे, रविश पलटना चाहते थे और वो पलटे और वो भी रन आउट। रविश ने दूसरी विकेट को पवेलियन पे भेज दिया है, दूसरा बलि का बकरा चढ़ गया है और आउट हो गए वहां पर अनस, तालमेल की कमी। तालमेल की कमी नजर आई। कितनी गेंदें और कितने रन, 2 गेंदों में 2 रन, क्या मुकाबला हो रहा है। गौरी सर मैच कोई भी जीते, जीत बाली ट्रॉफी की हो रही है, जीत हो रही है भिवंडी क्रिकेट की, जीत हो रही है BC4 क्रिकेट की, जीत हो रही है टेनिस क्रिकेट की। अभी तक बाली ट्रॉफी में सब कुछ हुआ है, जो नहीं हुआ है वो भी हो सकता है। 2 चेंडू आणि 2 धावांची आवश्यकता, अजून काही होऊ शकतं। 40 प्लस में एक मैच सुपर ओवर में चला गया था, 40 प्लस का जो पहला मैच था वो सुपर ओवर में गया था। 2 गेंदे 2 रन, फुल टॉस गेंद, भेज दिया रविश ने, फिर से विनिंग शॉट मारते हुए रविश, कॉन्ग्रेचुलेशन रविश एन MSC नायगांव एंड इमरान अंसारी, 8 लाख, 8 लाख गुलाम साबिर, 8 लाख का अमान स्पोर्ट। ये देखिए रविश का शॉट बल्ले से निकला और बाउंड्री के बाहर नजर आया। तो आइए दोस्तों, इस मैच को जीत लिया MSC नायगांव ने 4 विकेटों से। हम आपको प्रेजेंटेशन सेरेमनी की तरफ लिए चलते हैं, जहां पर आपके साथ रहेंगे गोल्डन वॉइस हरीश पंड्या। और सर, जैसे कि रविश ने बहुत ही बेहतरीन खेला है, एकदम कांटे की टक्कर चल रही थी, रविश साइडलाइन पे मेरे साथ जुड़ते हुए, रविश 2 गेंदों में 2 रन चाहिए थे बट इनका मन नहीं भरा, आखिर में इन्होंने छक्का मार ही लिया। क्या कहना चाहेंगे, आपको इतने ज्यादा सपोर्टर्स का
जोश आ गया था। एक्चुअली मेरे सपोर्टर इतने डेंजर है, उनको देख के रन मारना ही पड़ता है, कान का पर्दा फाड़ देते। तो सच में आपके सपोर्टर्स यहाँ पे कान का पर्दा फाड़ रहे हैं, ये इस अप्रिसिएशन के लिए बहुत बहुत थैंक यू सो मच। मिलते हैं आपसे प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी में। यस, मैं आपको लिए चलता हूँ प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन में, जहाँ जुड़ चुके हैं गोल्डन वॉइस ऑफ टेनिस क्रिकेट हरीश पंड्या और मलकई आवाज पूजा सिंह। प्राइज सेरेमनी की सारी तैयारियां वहां पर हो चुकी है और हरीश पंड्या और पूजा सिंह भी बिल्कुल तैयार है। बहुत बहुत मुबारक रविश एंड एमएससी नायगांव, इज ओवर टू हरीश एंड पूजा। So before we start our prize distribution ceremony, I would like to thank our sponsors. They are Five Fortune Realtors, Royal Builder and Developers, Meet Foundation, Shiv Graphics, Musa and Group, Siddha Kala Dealers, Real Steel Traders, Variety Super Bazaar, Mayuresh Enterprises, Six and Out Sports, SK Builder and Developers, Mrunmayi Lifters, Haji Star Cooler, Shri Ambika Textiles, Micro Touch Textiles, Rolex Medicare, Purva Construction, La Paz Boutique, last but not the least, MJ Fabrics. Thank you, Pooja. We are thankful to DV Developers, Dayanand Sorge, Aman Group, O2 Live, Shahid Baba, Acrylic Art to Pallan, Tariq Rice Builders and Developers, Bhivandi Wala Developers, Bobre Trading Company, Bismillah Motors, Aman Tours and Travels, SS Tours and Travels, Salman Bhoje, Maggie 11, Asfar Bolinskar, Kapil Patil Foundation, Nike Enterprises, Gori Form Center and Gadi Karkhana, Fakis The Chick Shop, Madni Mobile, D Zakaria Trading, Chocha Zakhada and A1 Chicken Center. So thank you so much to all the sponsors for playing an important role in this event. And here we are starting our prize distribution ceremony. So before we start, I would like to call our honorable guest on stage. तो यहाँ पर अब prize distribution के लिए मैं बुलाना चाहूँगा शाह मोबीन, जो कि नगर सेवक है भिवंडी निजामपुर शहर महानगर पालिका के। सम्माननीय शाह मोबीन नगर सेवक, आपको यहाँ आना है। उसके अलावा शकी भाई, शकील भाई कबाटवाला, आपको हमारे साथ जुड़ना है। दिनेश चौधरी, मुशाहिद भाई और नूर मोहम्मद, आपको हमारे साथ जुड़ना है। शाहिद पापा, अब्दुल रहमान अंसारी, सलमान अंसारी, सोहेब, नईम, अरफत, सुफियान और आसिफ भाई। सारे मेहमानों से रिक्वेस्ट है हमारे साथ जल्द से जल्द जुड़ जाएं। So, इसी के साथ हमारे सारे मेहमानों का आगमन हो चुका है। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग विद अस, मोस्ट वेलकम। तो आइए शुरू करते हैं आज की इस मैच की प्राइज डिस्ट्रीब्यूशन सेरेमनी। सबसे पहला अवार्ड है कैच ऑफ द मैच अवार्ड, जिसके लिए पिलो स्पॉन्सर किया है महबूब गोरी, गोरी फॉर्म सेंटर एंड गादी कारखाना और मॉडर्न टैलेंट कंप्यूटर का डिस्काउंट वाउचर। और एंड इस सेकेंड लास्ट मैच के कैच ऑफ द मैच बने हैं मिराज, एमएससी नायगांव मिराज, एमएससी नायगांव टीम विराज। तो सबसे पहले पिलो देंगे अरफात शेख, ये महबूब गोरी द्वारा स्पॉन्सर किया गया गोरी फॉर्म सेंटर। और नूर मोहम्मद के हाथों मॉडर्न टैलेंट कंप्यूटर का डिस्काउंट वाउचर।
फ्री टाइम में हमारे खिलाड़ी कैच पकड़ने के अलावा कंप्यूटर भी सीख सकते हैं। कांग्रेचुलेशंस, मुबारक हो। आइए अब चलते अगले अवार्ड की तरफ। शॉट ऑफ द मैच अवार्ड इसे स्पॉन्सर किया है आसिफ मेमन वैरायटी सुपर बाजार ने। आसिफ मेमन की हम बहुत बहुत आभारी है क्योंकि उन्होंने सिटी क्रिकेट में बेस्ट बैट्समैन और बेस्ट बॉलर के लिए इलेक्ट्रिक बाइक भी स्पॉन्सर की है। तो वैरायटी सुपर बाजार द्वारा स्पॉन्सर शॉट ऑफ द मैच के विनर है रवीश एम एस सी नायगांव। एम एस सी नायगांव टीम मिस्टर रवीश, कॉन्ग्रेचुलेशंस मिस्टर रवीश। तो मैं सुफियान से गुजारिश करूंगा कि ये गिफ्ट एम्पर दे। सो आखिर मोमेंट पे इन्होंने अपने एक बल्ले से जो गेम में मोड़ लाया है। रवीश सीरियसली यू बिकेम अ शॉट ऑफ द मैच। अब आगे चलते हैं अगले अवार्ड की तरफ, सुपर फोर अवार्ड, जहां पर टी शर्ट स्पॉन्सर किया वसीम अंसारी रियल स्टील ट्रेडर्स, अनीस अंसारी लापाज बुटीक, और किटबैक स्पॉन्सर किया फहद दलवी और मनसब बुल्ला रोलेक्स मेडिकेयर। एंड सुपर फोर के विनर हैं निखिलेश। निखिलेश चार चौके लगाए, निखिलेश एम एस सी। सबसे पहले मैं दिनेश चौधरी से प्रार्थना करूंगा कि यहां पर अगर आपको ये तो ट्रेंडी वॉच शकील भाई कबाट वाला से गुजारिश करते हैं कि आपको आगे आना है। लापास बुटीक का एक गिफ्ट एम्बर, शकील भाई कबाट वाला हमारे स्पॉन्सर भी है। और अब मैं शोएब भाई से गुजारिश करूंगा कि आपको आगे आना है। रोलेक्स मेडिकेयर के फहद दलवी और मनसब मुल्ला द्वारा स्पॉन्सर किया गया एक किट बैग। थैंक यू सो मच निखिलेश एंड कॉन्ग्रेचुलेशंस। अगला अवार्ड है सुपर सिक्सेस एंड बाली ट्रॉफी 2016 के सुपर सिक्सेस। इस मैच को जीतने वाले खिलाड़ी का नाम है रवीश एमएससी, एक सिक्स लगाया। तारिक रईस द्वारा स्पॉन्सर किया गया वॉच, मोहम्मद फकी द्वारा दिया जाने वाला शर्ट का गिफ्ट एम्पर और सिद्ध कला डीलर्स के परेश भानुशाली द्वारा दिया जाने वाला वाउचर। तो नईम भाई शेख आइए, ये ट्रेंडी वॉच तारिक रईस, भिवंडी की सबसे मासूमियत भरी स्माइल रवीश की। दिनेश चौधरी आइए, शर्ट देंगे दिनेश चौधरी साहब, मोहम्मद फकी फकीज बुटीक और सिद्धकला डीलर्स का वाउचर्स देंगे मुशाहिद भाई, जिसे स्पॉन्सर किया परेश भानुशाली ने। वंस अगेन कॉन्ग्रेचुलेशंस मिस्टर रवीश। जैसे कि सिद्दीक जी कहते हैं, एक मारा बट सॉलिड मारा और टीम को मैच जिता दिया। यस रवीश, आप जा सकते हैं, कॉन्ग्रेचुलेशंस। अब आइए आगे बढ़ते हैं मैन ऑफ द मैच अवार्ड की तरफ, जिसके हमारे एक्साइटिंग गिफ्ट के स्पॉन्सर है सौरभ खान राजा भैया, एसके बिल्डर्स एंड डेवलपर्स। सिल्वर कॉइन जो है उसके स्पॉन्सर है रोलेक्स मेडिकेयर फाद दलवी और मनसब मुल्ला। फलों की टोकरी फ्रूट बास्केट के स्पॉन्सर है अशोक गरज जिला परिषद, और ट्रॉफी के स्पॉन्सर है एक्रेलिक आर्ट टू पल्लन। सो आज के मैन ऑफ द मैच बने हैं दो विकेट और 30 रन बनाने वाले निखिलेश एम एस सी। वंस अगेन कॉन्ग्रेचुलेशंस मिस्टर निखिलेश। सबसे पहले मैं सलमान अंसारी से प्रार्थना करूंगा कि ये अवार्ड इनायत करें। ये सारे गिफ्ट हैम्पर्स सौरभ खान और फराजा भैया की तरफ से। अब्दुल रहमान अंसारी अगला अवार्ड देंगे। नगर सेवक शाह मोमिन साहब से गुजारिश है कि अगला अवार्ड आपके दस्ते मुबारक से इनायत होगा।
अल्ताफ बाली के बहुत करीबी और जिगरी दोस्त शाहिद पापा अगला अवार्ड देंगे। नूर मोहम्मद साहब से दरख्वास्त है कि अगला अवार्ड आपको देना है। दिनेश चौधरी अगला अवार्ड देंगे। तो यहां पर नईम शेख, दिनेश चौधरी और शाहिद पापा और शाह मोमिन जो नगर सेवक है, ये लोग यहां पर रुकेंगे। बाकी तमाम जो हमारे मेहमान हैं वो स्टेज पर आ जाएं। और रोलेक्स मेडिकेयर फहद दलवी एंड मनसब मुल्ला की ये देन चांदी का सिक्का देने के लिए हम अपने मेहमान शाम मोमिन साहब आपसे गुजारिश है नगर सेवक, आइए सर आपके मुबारक हाथों से ये चांदी का सिक्का दिया जाएगा। अशोक गरत द्वारा स्पॉन्सर की गई फ्रूट बास्केट को लेकर आ रहे हैं शाहिद पापा और नईम शेख। हिंदुस्तान का ये एकमात्र, हिंदुस्तानी पूरी दुनिया का एकमात्र ये टेनिस बॉल टूर्नामेंट है जहां पर फलों की टोकरी ये खिलाड़ियों को इनाम में दी जाती है ताकि हमारे खिलाड़ी हर बार खेले इसी जोश में। और एक्रेलिक आर्ट टू के पल्लन द्वारा स्पॉन्सर की गई एक्रेलिक की ट्रॉफी देने के लिए मैं दिनेश चौधरी से प्रार्थना करूंगा कि आप आगे आए और ये अवार्ड इनायत करें निखिलेश को। कॉन्ग्रेचुलेशंस निखिलेश, बहुत बहुत शुक्रिया निखिलेश। दोन गड़ी आणि 30 धावा म्हणजे बाली ट्रॉफी ची सुरुवात जेव्हा झाली मागच्या सोमवारी तेव्हा तुला असं कधी वाटलं होतं का एखादा मॅन ऑफ द मॅच अवॉर्ड जो असेल तो तुझ्या नावी सुद्धा असेल? हो वाटलेलं, कारण की माझी टीम वाले सगळे माझा कॅप्टन अखिल माझ्यावरती खूप भरोसा करतो का बाबा त्या हिशोबामध्ये मी खेळलो, मला पुढे खेळण्याचा भरपूर चान्स दिला, मी खेळलो आणि मॅन ऑफ द मॅच भेटली मला आज। खेळपट्टी कशी आहे म्हणजे फलंदाजांना पोषक आहे, तुला वाटते की ज्या रेंज मध्ये तू मारले ते फटके सर्व बाहेर गेले? हो फलंदाजासाठी खूप इझी आहे आणि पिच खूप चांगली बनवली आहे, खेळायला खूप मजा येते। आणि एक क्षण असा आला की तवाब आणि तू बॅक टू बॅक लवकर बाद झाला, त्यावेळेला असं कुठेतरी वाटलं होतं की हा सामना आपल्या हातातून निसटतोय की काय? आम्हाला वाटलेलं, आम्ही पाच ओव्हरीमध्ये गेम प्लॅन असा होता, पाच ओव्हरीमध्ये पूर्ण टार्गेट पूर्ण कम्प्लीट करायचा होता पण मध्ये गेम फसलेला, मी आउट झाल्यानंतर तवावर गेम पूर्ण फसलेला। पूजा, सो जैसे की इन्होंने कहा की हमेशा इनकी टीम में एक चीज देखी गई है वो है यूनिटी, एक दूसरे पे विश्वास जो है उसको उस पे ये लोग खड़े उतरते हैं, उसका कोई स्पेशल रीजन है कि आप लोगों का पुराना दोस्ताना है? नहीं नहीं ऐसा कुछ नहीं, सब टीम बॉन्डिंग बनी हुई है उसके हिसाब से हम लोग खेलते हैं गेम प्लान लेके। And which is very important in game. आपको ये ट्रॉफी जीत के कैसा लग रहा है और किसको डेडिकेट करना चाहेंगे? Obviously बहुत अच्छा ही लग रहा है क्योंकि बाली ट्रॉफी खेलने का हर एक प्लेयर का सपना रहता है और हम लोग खेल रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है, हम लोग बहुत बाली ट्रॉफी एंजॉय कर रहे हैं। थैंक यू सो मच, बहुत बहुत शुक्रिया निखिलेश। Congratulations निखिलेश। तो दोस्तों ये था मुकाबला नंबर 8 जिसके मैन ऑफ द मैच थे निखिलेश। आइए वापस चलते हैं पांडुरंग धर्मा पाटिल कॉमेंट्री बॉक्स में जहाँ पर कॉमेंट्री टीम तैयार है आपका मनोरंजन करने के लिए। और आज शाम के आखिरी मैच के लिए सारे दर्शकों से आग्रह है कि हमारे साथ बने रहिए।